हैं। एक पर्णकुंचन रोग होता है जिसको बहुत से लोग मरोड़िया रोग भी कहते हैं, जिसमें ऊपर का हिस्सा जो है पत्ते सारे मुड़ जाते हैं, फिर जो भी नया पत्ता आता है वो मुड़ा हुआ होता है। ये सामान्य रूप से सफ़ेद मक्खी द्वारा फैलाया जाता है। इनका प्रबंधन कैसे करें, उसके लिए हमें ये करना चाहिए कि खेत को जून से सितंबर के महीने में साफ़ सुथरा रखना चाहिए। किनारे किनारे खेत में पपीते की पौध जो व्यावसायिक खेती करते हैं, किनारे में वो कोई ना कोई ट्रैप क्रॉप लगाएं, जैसे ज्वार है, बाजरा है, मक्का है या बेबी कॉर्न है। जून से सितंबर